हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। सो पिछली वीडियो में हमने दिखाया था अपनी गाड़ी की टाइमिंग चेन जो है वो प्रॉब्लम कर रही थी, काफ़ी नॉइज़ कर रही थी। तो मैंने आपको चेक भी कराया था कैसा साउंड कर रही थी। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि अब वो प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है और साउंड आपको मैं चेक करा देता हूँ कैसा आ रहा है कैसा नहीं। फ़िलहाल गाड़ी की लुक कुछ ऐसी है गाइस, और जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ये अपनी ऑफिस की पार्किंग में बना रहा हूँ, मुझे टाइम नहीं मिलता वीडियो बनाने का। सो टाइमिंग चैन की जो प्रॉब्लम थी वो प्रॉपरली मतलब कि 100% जो है सॉल्व हो चुकी है। मैं एक बार आपको साउंड चेक करा देता हूँ। इंजन का आप साउंड यहाँ से डलेगी टाइमिंग चैन, कर सकते हैं। इंजन के साउंड में आपको बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही होगी, आप बिल्कुल चेक कर लो, बिल्कुल साइलेंट इंजन हो चुका है, एकदम साइलेंट हो चुका है इंजन जो है। मैं थोड़ा सा आपको जो है रेस करके दिखाता हूँ गाड़ी को। तो आप चेक कर सकते हो साउंड कुछ ऐसा आ रहा है, बिल्कुल सॉल्व हो चुकी है प्रॉब्लम। तो इसको बंद कर देते हैं। मैं बताता हूँ कि भाई प्रॉब्लम क्यों आ रही थी। प्रॉब्लम जो है, हम लोग क्या करते हैं, जो टाइमिंग चैन है वो लोकल डलवा लेते हैं, और लोकल डलवाने से हमारी गाड़ी की जो टाइमिंग चैन है कुछ ही महीनों बाद चलने के बाद वो लूज़ हो जाती है। उसके लूज़ होने का कारण यही है कि वो लोकल होती है, और जो पार्ट्स वगैरह हम डलवाते हैं हम ध्यान नहीं देते कि भाई मैकेनिक सील की जगह बॉन्ड लगा रहा है, बॉन्ड की जगह सील लगा रहा है। कई बार ऐसा होता है जो मैकेनिक होता है जो है वो बॉन्ड की जगह सील लगा देते हैं और सील की जगह बॉन्ड लगा देते हैं, तो पता नहीं रहता कि बॉन्ड लगानी है फिर सीलेंट लगानी है। तो जो टाइमिंग चैन का जो हिस्सा होता है इस साइड का, इधर आपको चेक करना है प्रॉपर कि भाई इधर जो है इस साइड देखिए, ये जो सील लगी हुई है ना, ये जो सील लगी हुई है ब्लू कलर की जो दिख रही है ये सील है। तो ये जो सील है प्रॉपर लगी होनी चाहिए गाड़ी के अंदर। तो अगर आप सील नहीं लगवाएंगे तो आपका इंजन ऑयल लीक करने लग जाएगा। तो ये जो सील होती है प्रॉपरली सील लगी होनी चाहिए। और दूसरा, इसके टाइमिंग चैन के अंदर एक प्लेट होती है जिससे टाइमिंग चैन खुलती है। उस टाइमिंग चैन पे जो रबड़ आती है, रबड़ के ऊपर आपको बॉन्ड लगवानी है। कई बार ऐसा होता है रबड़ जो है मतलब एक बार निकलती है इंजन से जो फर्स्ट टाइम खुलवाते हैं, फिर उसके बाद कभी मैकेनिक रबड़ डालते ही नहीं है। तो प्रॉपरली आपको चेक करना है, रबड़ उसके अंदर डली है प्लेट के अंदर। मैं आपको वीडियो में दिखा दूँगा किस टाइप की वो प्लेट होती है। तो और वो रबड़ किस टाइप की होती है। रबड़ में आपको जो है मतलब रबड़ और बॉन्ड दोनों उसमें लगवानी है, और प्रॉपरली आपको हीरो की ओरिजिनल टाइमिंग चैन लेनी है। और जो रोलर वगैरह उसके जो भी प्रॉपर असेंबली आती है उसकी प्रॉपर हीरो की ही आपको लेनी है, ठीक है। अगर आप जो है लोकल काम कराएंगे, जो ऐसे टाइमिंग चैन आपने ओरिजिनल ले ली और जो उसके असेंबली पार्ट्स जो आते हैं छोटे मोटे रोलर वगैरह होते हैं जो भी, अगर आपने वो लोकल लिए तो वो कभी भी आपके टाइमिंग चैन की जो प्रॉब्लम है सॉल्व नहीं हो पाएगी। क्योंकि मैंने 3 बार ऐसे करके देख लिया, मैं गाड़ी जो है वर्कशॉप पे छोड़ के चला जाता था, बट लेकिन वो है प्रॉपर काम करते नहीं थे। तो अब की बार मैंने जो है अपनी आंखों के सामने इसका काम कराया है। तो इंजन बिल्कुल साइलेंट हो चुका है। और पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि भाई नंबर प्लेट हमारी जो है ख़राब हो चुकी है, तो इसकी नंबर प्लेट हम बदलवाएंगे। नंबर प्लेट हमने बुक की हुई है। नंबर प्लेट जिस दिन हमारी आ जाएगी उसी दिन मैं आपको इंस्टॉलेशन की वीडियो दिखा दूंगा। नेक्स्ट वीडियो हमारी जो है नंबर प्लेट के ऊपर आएगी। दूसरा, इसका मैं वाइज़र चेंज कराऊंगा। काफ़ी इसमें काम होना, पर पहला मेरा काम जो था कि इंजन से रिलेटेड गाड़ी जो है एकदम सही होनी चाहिए। और मैं आपको बता दूँ इसमें मेरे कितने पैसे लगे हैं। सर्विस और टाइमिंग चेन जो है वो प्रॉपर जो हुई है वो 1350 रुपये में हुई है। प्रॉपर इसमें जो है नई ब्रेक शू और एयर फिल्टर और इंजन ऑयल इसमें जो चेंज हुआ है। मोटूल का मैंने इसमें इंजन ऑयल डलवाया है, वो मैं वीडियो प्रॉपर बना नहीं पाया क्योंकि मेरा फ़ोन जो है स्विच ऑफ हो गया। तो गाइस कोशिश करा करो कि जब भी आप अपनी गाड़ी, कार है या बाइक है, कुछ भी है जिसमें आप काम करा रहे हो, तो देखा करो कि भाई आपकी गाड़ी में काम क्या हो रहा है। सामने अपनी आंखों के सामने काम कराओगे वो कुछ दिन चलेगा। अगर आप ऐसे ही काम करा लोगे तो पता नहीं रहता। कुछ लोग ईमानदारी से काम कर रहे हैं, कुछ लोग लोकल काम भी कर रहे हैं। तो ठीक है, आप अपना जो काम है वो अपने सामने कराना है, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। और सील, जितनी भी सील है, जितना भी बॉन्ड है, बॉन्ड की जगह ही लगवाना है। ये नहीं कि भी जो सील की जगह भी बॉन्ड लगवा लिया। तो बॉन्ड और सील में काफ़ी फ़र्क होता है। कि जो भी मतलब मेरे को प्रॉब्लम आ रही थी, काफ़ी इंजन आवाज़ कर रहा था। बिफोर आफ्टर की वीडियो आप चेक कर लीजिए, मैं आपको दिखा देता हूँ। इतनी आवाज़ कर रही था इंजन के भी, मतलब ट्रैक्टर की तरह खट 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 किट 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 की आवाज़ आ रही थी इसमें। वो बहुत बेकार लग रहा था। तो इस वजह से मैंने इसका सारा मैटर क्लोज़ करवा दिया। तो
पिछली वीडियो में मैंने आपको यही बताया था कि अगर गाड़ी के हम लुक्स पे कितना भी ध्यान दे ले, लुक्स में हम ध्यान देते रहेंगे और गाड़ी के इंजन पे ध्यान नहीं देंगे तो फिर वो गाड़ी किसी काम की नहीं। जब उसका इंजन ही काम का नहीं रहेगा, प्रॉपर पिकअप वगैरह नहीं देगी, प्रॉपर रनिंग नहीं देगी, तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। ठीक है जी, इंजन का हमारा काम हो चुका है। अब गाड़ी की जो काम हमें करवाना है, वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है। अब जो गाड़ी का हमें काम करवाना है, ये एक तो वाइज़र जो है हमें चेंज कराना है, नंबर प्लेट चेंज करानी है, ये हेडलाइट की टेपिंग दोबारा करानी है, मतलब टेपिंग इसमें दोबारा होगी जितनी भी टेपिंग है। और जो है मतलब कि ये टायर इसमें डला हुआ है अपोलो का 100/90/18। ये देखिए, इसमें अपोलो का 100/90/18 टायर डला हुआ है पीछे। और बैक साइड पे मैंने इसमें जो वाइट टायर की आजकल वीडियो वायरल हो रही है, वो वीडियो मैंने काफ़ी बनाई हुई है, इसी चैनल में मिल जाएगा आपको। मैंने इसमें आगे 100/90/18 डलवाया हुआ है MRF का, तो आप चेक कर सकते हो। मेरे चैनल पे काफ़ी सारी वीडियो है स्प्लेंडर की मॉडिफिकेशन के रिगार्डिंग, काफ़ी सारी वीडियो डली हुई है। और ये जो प्लेट है, ये भी मैंने काफ़ी इसमें मतलब इन सब के बारे में जो है मैं एक एक वीडियो आपको डालता रहूँगा प्रॉपर जो है डिटेल्स में। ठीक है, बाकी आज की वीडियो यही थी कि भाई मेरी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो चुकी है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप कोशिश किया करो कि भाई आपको ओरिजिनल सामान डलवाना है गाड़ी में। जब भी डलवाओ ओरिजिनल सामान डलवाओ और अच्छे मैकेनिक से काम कराए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। ऐसी बात नहीं है कि बंदा, बहुत से लोग कहते हैं मैं गाड़ी लेके फंस गया या कुछ ऐसी बात है, ऐसा कुछ नहीं है। अगर अच्छे मैकेनिक से आपने काम कराया, अच्छे पार्ट्स डलवाए, तो गाड़ी आपकी चलेगी। ये गाड़ी जो है 1 लाख किलोमीटर से ऊपर चली हुई है। मीटर में आपका चेक करा देता हूँ, मीटर इसका बंद है और फिलहाल ये जो है 65,699 पे मैंने इसका मीटर बंद किया हुआ है। 1 लाख से ऊपर ये चली हुई है गाड़ी, तो ऐसा कुछ नहीं होता। 2016 मॉडल है ये, BS3 गाड़ी है। कहने से कुछ नहीं होता कभी गाड़ी नहीं चलती, गाड़ी चलती है, चलाने वाले के ऊपर बात होनी चाहिए। ये काफ़ी चलेगी अभी। और इसका अब जो है प्रॉपर मतलब मैं वीडियो आपको डालता रहूँगा। चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लेना आप, ताकि आपको वीडियो की जो है नोटिफिकेशन प्रॉपरली मिलती रहे। ठीक है, आज की वीडियो में यही था, बाकी नेक्स्ट वीडियो जल्दी आ जाएगी चैनल पे।